आज हमने 15 HP के इंजन पर एक 6 की पंखी फिट की है और इसका पानी देखो कितना है। ये डिग्गी में लगाया है, ये देखो। ये हमने खुद पंखी मंगवा के SP एग्रो की पंखी है, ये फाजिलका वाली 6 की पंखी है। इंजन पे बिल्कुल ही जोर नहीं आ रहा है।